नमस्कार दर्शकों, अगर आपको सर्दी जुकाम है तो पृथ्वी मुद्रा कीजिए। पृथ्वी मुद्रा कुछ इस तरह से किया जाता है। अपने दोनों हाथों की तीसरी उंगली को अपने अंगूठे से जोड़ दीजिए कुछ इस तरह से और ध्यान में चले जाइए करीबन 15 से 20 मिनट तक। फिर धीरे धीरे अपनी आंखें खोलिए और रिलैक्स पोजीशन में आ जाइए। ऐसा करने से आप देखेंगे कि आपके सर्दी जुकाम का जो प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। धन्यवाद।